नमस्कार बंधुगण पुणी थे मुझे आसीगले डॉक्टर त्रिलोकनाथ पांडे। आज आम अच्छु श्रीक्षेत्र रे पुरी जगन्नाथ मंदिर श्रीक्षेत्र रे आपण मैंने देखुवे बर्तमान आम समुद्र कूल अच्छु मु कहबी टी सेपटू देखापी देखूँ केते सुंदर यही समुद्र कूल सेपटे आजिकल अच्छी आमर पाराग्लाइडिंग आरंभ हो जाए आप देखिपे दूर से ये देखो पाराग्लाइडिंग अच्छी आई समुद्र कूलटी को बहुत सुंदर भाव में सजा जाइए आप देखिपे आम सहित आसिले आ गए आपको बहुत भल जिन मुझे देखी श्रीक्षेत्र स्वर्गद्वार आग को आप देखिए मुझे टी आमर वाइफ को टी एपट को कैमेराटा करेंगे देखो से ऊपर को देखूँ सीटा हूँ आमर स्काई होटेल आप देखिपे ऊपर लोक बस खाऊँ आईटा नुआ भाव में आरंभ होती आप बहुत सुंदर भाव में देखिपे ये देखो केते ऊपर को जाइए से ऊपर लोक मैंने बसिकी खाऊँ दृश्यटी बहुत मनोरम सहित आप ऊपर बसिकी सुंदर समुद्र व्यू देखिपारे आले भी श्रीक्षेत्र आमर बहुत भल आउपटे देखिकी आपको कहबी टी एपटे देखूँ ये सैड्रे केते बढ़िया आमर पवन बहुची शांति लगे आपको ये आसिकी आईटा को आप जातु थे देखूँ यही आमर स्काई होटेल टी आप बहुत खुशी हो पारे ये गले खाଇବା पीवा सहित ऊपर बसिकी बहुत एंजॉय करें ये कही मोर मंतव्य ये रखुची नमस्कार बंधुगण धन्यवाद।